बच्चों में लेकर आया हूँ काफी बड़ा गिफ्ट बॉक्स। इसमें काफी सारे टॉयज है जो आपने सोचे भी नहीं होंगे, इतने बड़े टॉयज है। चलो एक एक करके इन टेप को रिमूव करते हैं पहले। यहाँ पर है पहले घास फूस है थोड़ा, ये जो टॉय है वो डैमेज ना हो जाए इसलिए, लेकिन हमने तो टॉय को गिरा दिया था। चलो पहले इन घास फूस को साइड में करते हैं और अब जो अंदर टॉयज है बच्चों इनको बाहर निकालते हैं एक एक करके, काफी मजा आने वाला है। फर्स्ट निकला है माजा। गर्मियों में हमें माजा पीना चाहिए, काफी स्वादिष्ट रहता है, शरीर के लिए अच्छा रहता है। इसको यहाँ पे नीचे रख देते हैं। और ये क्या है? ये है एक स्वीट होम। वाव, इस पे तो ताला भी लगा हुआ है, मिनी होम के मिनी ताला। वाव बच्चों, वीडियो में काफी मजा आने वाला है। और ये क्या है? ओह माय गॉड, ये है बेबी। कितनी प्यारी बेबी है। इस बेबी के गाल कितने प्यारे हैं, नाक कितने प्यारे है, हाथ कितने प्यारे हैं। वाव, इस बेबी को इस मिनी होम के यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। वाव, सभी कितने प्यारे लग रहे हैं। अब देखते हैं कि इसमें अंदर और क्या है गिफ्ट बॉक्स के अंदर। और ये है इतनी प्यारी जेसीबी। ये है पीछे वाला लोडर, ये है आगे वाला लोडर, ये है ड्राइवर सीट और ये है टायर 1 2 3 4। वाव, कितनी प्यारी मिनी जेसीबी है। और इसका जो पावर है वो काफी सुपर पावर है। इसको भी यहाँ पर नीचे रख देते हैं। और ये क्या है? ये है मॉन्स्टर ट्रक। मॉन्स्टर ट्रक से पहले आपको दिखाता हूँ इतने प्यारे प्यारे हेलीकॉप्टर। वाव, ये है मिनी हेलीकॉप्टर। वाव, ये कितना प्यारा है और काफी पावरफुल है। अरे उड़ चुका है ये तो, इसको साइड में रख देते हैं। एक के और है ब्लू कलर का हेलीकॉप्टर। वाव, ये है आर्मी का हेलीकॉप्टर। इसको भी यहाँ पर नीचे रख देते हैं। ओ माय गॉड, कितनी प्यारी डॉल है। वाह, इसके बाल कितने प्यारे, इसके हाथ कितने प्यारे हैं, इसकी ड्रेस कितनी प्यारी है। इसको भी इस बेबी के पास में यहाँ पर रख देते हैं। अरे ये रहा चोको मोको बिस्किट। वाह, ओ नो नो नो, कितना प्यारा बिस्किट है। इसको भी यहाँ पर नीचे रख देते हैं। और ये रहा मॉन्स्टर ट्रक। मॉन्स्टर ट्रक को बाहर निकालते हैं। उससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ डोरेमोन। वाह, डोरेमोन ढोल पीट रहा है। वेरी गुड डोरेमोन, काफी अच्छे इंसान हो तुम तो। चलो यहाँ पर मैं तुम्हें यहाँ पर रख देता हूँ। और ये क्या है? ओह माय गॉड, टिकू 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 टिकू, कितना प्यारा टॉय है ये तो। इसको भी नीचे रख देते हैं। और ये है एक रियल का मैंगो। वाह, कितना प्यारा मैंगो है। इस मैंगो को भी यहाँ पर नीचे रख देते हैं। ये रही मॉन्स्टर ट्रक। वो, ये कितनी प्यारी मॉन्स्टर ट्रक है। मैंने तो इतनी बड़ी मॉन्स्टर ट्रक आज तक नहीं देखी। वाह, इसके कितने टायर है? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। वाह, 10 टायर है। इसको यहाँ पर नीचे रख देते हैं सबसे आगे बच्चों। काफी मजा आने वाला वीडियो में। ओह माय गॉड, ये है एक रेलगाड़ी। ये कितनी प्यारी रेलगाड़ी है। वाह, इसको एक बार बंद कर देते हैं, साइड में रख देते हैं। वाह, कितनी प्यारी रेलगाड़ी है। ये है मिनी रोड रोलर। इसको भी यहाँ पर नीचे रख देते हैं। ये है स्पाइडरमैन। वो, कितना प्यारा स्पाइडरमैन है। और ये कौन है? इसका नाम क्या आपको पता है? इसका नाम है थोर। वाह, इस थोर के पास में पावर है। ये कौन है? ये है रेड कलर का आयरन मैन। वो, काफी प्यारा आयरन मैन है भाई। और ये है मिनी कलर की जेसीबी। वो, कितनी प्यारी है। वाह। अब ये है कंक्रीट मिक्सर। ये कितना प्यारा कंक्रीट मिक्सर है। ये ऐसे राउंड राउंड घूमता है। इसको भी यहाँ पर नीचे रख देते हैं। ये है मेरा सबसे प्यारा टॉय टेम्पो सीएनजी। ये है सीएनजी। ये पेट्रोल से नहीं सीएनजी से चलता है। और इसके यहाँ पर पावर भी है। इसको मैं छोड़ूंगा तो ये चलेगा। 1 2 3, चलो भाई चलो। अरे वाह, ये कितना प्यारा है। क्या बच्चों आपको भी ऐसा चाहिए? तो वीडियो को लाइक कर देना। इसको भी नीचे रख देते हैं। ओ माय गॉड, ये क्या है? ये है एक बोलेरो। कितनी प्यारी बोलेरो है। इसकी आवाज कितनी प्यारी है। इसको भी यहाँ पर नीचे रख देते हैं। और ये है एक भूतिया बस। और भूतिया बस के अंदर बच्चे भी बैठे हैं। चलो भूतिया बस को नीचे रख दें। फिर बच्चों आप बाहर आ जाना। इस भूतिया बस से अंदर मत रुको भाई तुम लोग। ओह माय गॉड, ये है फ्रूटी। क्या बच्चों आपको फ्रूटी पीनी है? ओहो, काफी ठंडी ठंडी फ्रूटी है भाई, पकड़ में नहीं आ रही है। काफी ठंडी फ्रूटी है भाई साहब।
क्या बच्चों आपने कभी फ्रूटी पी है? और ये है एक सुपर कार। वाह कितनी प्यारी सुपर कार है। इसको भी नीचे रख देते हैं, देखते हैं गिफ्ट बॉक्स अंदर नेक्स्ट क्या रहने वाला। नेक्स्ट है हमारा ये लिफ्ट ट्रैंक। वाह ये कितना प्यारा है भाई साहब, इसको देखने के बाद में तो मजा ही आ गया है। वाह अब देखते हैं कि ये क्या है। ओ ये है एक कंक्रीट रोड रोलर। वाह इसको देखने के बाद में कितना मजा आ रहा है। इसको यहाँ पे नीचे रख देते हैं। और ये है पुलिस की कार। बच्चों हमें हमेशा पुलिस की रेस्पेक्ट करनी चाहिए। चलो पुलिस को यहाँ पर रख देते हैं, क्या पता कभी चोर आ जाए। और इसको यहाँ पर रख देता है। अरे ये है मिनी क्रेन। वो कितनी प्यारी मिनी क्रेन है। चलो ठीक है, चलो ठीक है। अरे और ये है एक पुलिस की कार। ओ माय गॉड ये कितनी प्यारी पुलिस की कार है, कितनी औसम है। चलो इसको भी यहाँ पर नीचे रख देते हैं। और माय गॉड ये है शिप जो पानी में चलती है। हमने स्पेशलिस्ट आपके लिए इसको यहाँ पर लेके आए हैं ज़मीन के लिए, वरना ये ज़मीन पर नहीं आती है। ओह माय गॉड ये है आर्मी टैंक। ये है इंडियन आर्मी टैंक। और आपको पता ही होगा कि इंडियन आर्मी टैंक अपने दुश्मनों पर ये टैंक से फायर करता है। वाह इसको भी यहाँ पर नीचे रख देते हैं। और एक और पुलिस की कार, मुझे लग रहा है कि काफ़ी बड़ी कोई सेलिब्रिटी आने वाली है यहाँ पर, इसलिए कंटिन्यू पुलिस की कार आ रही है। एक और पुलिस की कार। अरे भाई साहब ये हो क्या रहा है, मेरा दिमाग फट जाएगा। और ये है एक आर्मी टॉप गन। वाह इसको भी यहाँ पर नीचे रख देते हैं। और ये है शिप। ओ माय गॉड कितनी प्यारी शिप है। अब देखते हैं। और ये क्या है, ये है रेल की पटरियां। और रेल कहाँ पे? ओह माय गॉड ये रही रेल। चलो पटरियों पर इस रेल को असेंबल करेंगे बाद में, पहले यहाँ पर नीचे रख देते हैं। ओह माय गॉड ये क्या है, ये है टिकू टिकू। और ये है टॉय। वाह कितना प्यारा टॉय है। ओह माय गॉड ये है भूतिया बस। ये है भूतिया बस। वाह इस भूतिया बस को नीचे रख देते हैं। ओ माय गॉड ये है एक जेसीपी, येलो कलर की जेसीपी। ये है पीछे का, आगे का लोडर। ओ वाह कितनी प्यारी जेसीपी है। जेसीपी को यहाँ पर नीचे रख देते हैं। अब देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है। ओ माय गॉड बॉक्स के अंदर एक है फ्रूटी। है कितनी प्यारी फ्रूटी है। क्या बच्चों आपको फ्रूटी चाहिए? ये काफी सच में काफी ठंडी फ्रूटी है भाई साहब। इसको तो पीने में काफी मजा आने वाला है। वाह अरे